सो गाइज आज हमने एक एडोबी पीसी बिल्ड किया है 40,000 के बजट में। इसमें जो पीसी बिल्ड में जो कंपोनेंट्स यूज करें वो यूज करें i5 का 14 जनरेशन है, 14400 मॉडल है, जिसके अंदर आपको इनबिल्ट ग्राफिक कार्ड मिल जाएगा। मदरबोर्ड यूज किया है MSI का DDR5 ME में। रैम यूज की है 16GB में 5200 मेगाहर्ट्ज कॉर्सर वैगनेंस की। स्टोरेज यूज किया है 500GB NVMe WD Blue Zen 4 में। पावर सप्लाई यूज की है 750 वाट एनटेक में 80+ ब्रॉन्ज सर्टिफाइड। कैबिनेट यूज किया है जेब्रोनिक्स का आर्गो, जिसमें 4 ARGB फैंस मिल जाएंगे। इसमें भी ग्राफिक कार्ड बाद में अपग्रेड करेंगे, सो इसलिए 750 वाट पावर सप्लाई लिए। और इसमें प्रीमियर प्रो और आफ्टर इफेक्ट जैसे सॉफ्टवेयर यूज होंगे और 4K में वीडियो रेंडर होगी। सो अगर आप ऐसा कोई पीसी बिल्ड करवाना चाहते हो तो हमारी शॉप पे विजिट कर सकते हो, हमें कांटेक्ट कर सकते हो। थैंक यू।